आज का टेस्ट नंबर 8 होगा। तिरुपति एंटरप्राइजेज में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरे रथी और महारथियों, कमर कस के बैठ जाओ। रेडी सभी? यस सर। रेडी, स्टेडी, गो।
1.5 मिनट और है। अरे शांति से बैठ जाना, एक बार सुन लेना। 34.1 97.6 की एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया। 33.7 96.2 की एक्यूरेसी। 33.1 97.9 की एक्यूरेसी। 30.4 86.7 की एक्यूरेसी। आज खराब हो गई है। 38.3 94 की एक्यूरेसी। 29 की स्पीड 98.5 की एक्यूरेसी। 29.2 86.1 की एक्यूरेसी। 37.2 95.7 की एक्यूरेसी। रंगलाल गाना। 40.1 89.9 की एक्यूरेसी। 2-4 मिनट दे दूंगा बाद में बोलने के लिए। 36.7 98.3 की एक्यूरेसी। 43 स्पीड 95.8 की एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया, शाबाश। 23.4 97 की एक्यूरेसी। 32.1 95 की एक्यूरेसी। 47.1 96.8 की एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया। 38.4 93 की एक्यूरेसी। 27.5 88.3 की एक्यूरेसी। 39.2 93.8 की एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया, देख लो सुधार हुआ। 43.9 94.7 की एक्यूरेसी। 42 की स्पीड 96.3 की एक्यूरेसी। 40.2 94.4 की एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया। 38.4 84.3 की एक्यूरेसी। 37 की स्पीड 94.7 की एक्यूरेसी। 39.9 96.1 की एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया। 31.1 95.2 की एक्यूरेसी। हाँ जी, एक नंबर पे मनीषा। 47.1 96.8 की एक्यूरेसी। 47 की आई है क्या? 46 45 44 43। आपकी भी है क्या इधर? आपकी कितनी है? 43.9। आपकी फिक्स 43। 3 नंबर पे रोहित, 3 नंबर पे रोहित और 4 नंबर पे विष्णु। 4 नंबर पे एक बार मनीषा के लिए एक बार जोरदार तालियां बजा दो। देखो पैराग्राफ अच्छा था, जिसकी स्पीड इसके अंदर 25 प्लस भी है ना, तो और जो हम इजी पैराग्राफ करते हैं उसके अंदर आराम से 30 से 35 की खींच सकते हैं। जिसकी 35 प्लस है उसको घबराना नहीं है, थोड़ा सा अच्छा लेवल का पैराग्राफ था।